रोज का नियम। एक बुजुर्ग सुबह सुबह हाथ में कटोरी लेकर छत पर आते हैं। धीरे धीरे मुट्ठी भर दाना छत पर बिखेरते हैं। चिड़ियों का झुंड आता है, चहचहाने लगता है। बुजुर्ग मुस्कुराते हैं। अगले दिन बुजुर्ग खाट पर लेटे हैं, थोड़ा बीमार लग रहे हैं। कटोरी दाना पास रखी है लेकिन वो उठ नहीं पाते। छत पर चिड़ियां आती हैं लेकिन दाना नहीं पाती। कट्टू। खिड़की के पास आकर चिड़ियां चहचहाने लगती हैं। बुजुर्ग धीमे से आंख खोलते हैं और खिड़की पर चिड़ियों को देखते हैं। बुजुर्ग धीरे धीरे उठते हैं, छड़ी पकड़कर बाहर आते हैं। थके हुए हाथों से दाना बिखेरते हैं। चिड़ियां तुरंत खाने लगती हैं। चारों तरफ चहचहाट। बुजुर्ग की आंखों में खुशी के आंसू।